हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है टेक्निकल सीरीज यूट्यूब चैनल पे। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं दोस्तों एक पीसी बिल्ड, जो कि दोस्तों 1080p पे दोस्तों इजीली आप हाई टू वेरी हाई सेटिंग्स पे खेल सकते हैं। दोस्तों 50 FPS तो आपको मिलने ही मिलने हैं। और अगर दोस्तों आप 900p पे गेमिंग खेलोगे तो सारे सेटिंग्स कर दो अल्ट्रा, आपको 50 के अबव तो रहने ही वाले, 60 तो आपको मिलने ही मिलने, ये इतना तो पक्का है। और दोस्तों ये जो पीसी बिल्ड है ये लेटेस्ट प्राइसेस के साथ आने वाले दोस्तों, क्योंकि जो अभी जो आज की डेट 6 जून 2018 है, जो प्राइसेस है दोस्तों वो काफ़ी कम हो चुके हैं। स्पेशली दोस्तों एक ग्राफिक कार्ड की, और जो गेमिंग पीसी के लिए जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ होता है वो होता है ग्राफिक कार्ड, जो कि दोस्तों काफ़ी सस्ता भी हो चुका है। जो 1050 है जैसा कार्ड है वो कुछ दिनों पहले तो 17-18 हज़ार में मिल रहा था, लेकिन अभी जो प्राइसेस है दोस्तों काफ़ी कम हो चुके हैं। तो मैं सोचा क्यों ना एकदम लेटेस्ट पीसी बिल्ड और लेटेस्ट पीसी पार्ट्स के साथ और लेटेस्ट पीसी प्राइसेस के साथ आपको दिला दिया जाए। तो चलिए दोस्तों बिना किसी समय गवाए और आज के इस नई कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। अब दोस्तों पीसी का कोई भी पार्ट दोस्तों ऑनलाइन लेने से पहले दोस्तों आप ऑफलाइन थोड़ा घूमें, थोड़ा ढूंढिए, थोड़ा रिसर्च कीजिए। कहीं ना कहीं दोस्तों आपको काफ़ी सस्ता मिल जाएगा। जैसे मुंबई अगर दिल्ली जैसे अगर सिटी में आप रहते हो दोस्तों, वहाँ पे तो दोस्तों काफ़ी पार्ट्स आपको सस्ते मिल जाते हैं। लगभग अगर यही पीसी आप वहाँ से लोगे, ये पार्ट्स लोगे वहाँ से ऑफलाइन मार्केट से, तो हो सकता है आपको 36 या 40,000 के बीच में मिल जाए। वैसे तो ऑनलाइन अगर आप लोगे तो आपको 42,000 का ये पड़ जाएगा रेट टोटल। बचाते बचाते ज़्यादा से ज़्यादा आप 41 तक को लग ही जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले प्रोसेसर में हमने लिया है दोस्तों AMD की तरफ से Ryzen 3 1200, जो कि दोस्तों एक 4 कोर और 4 थ्रेड वाला प्रोसेसर है, जिसके साथ दोस्तों जो बेस क्लॉक है इसकी वो 3.1 गीगाहर्ट्ज़ की है, और जो बूस्ट क्लॉक है वो है 3.4 गीगाहर्ट्ज़ की। दोस्तों गेमिंग के लिए जो है मैं मानता हूँ Ryzen 3 1200 काफ़ी बेहतरीन प्रोसेसर है, और थोड़ा बहुत आप कंटेंट क्रिएशन जैसा काम या वीडियो एडिटिंग जैसा काम भी इस पर आप कर सकते हो। हालांकि दोस्तों अगर आप 1500 रुपये ज़्यादा देते हो तो आपके पास लेटेस्ट जो है AMD का Ryzen 3 2200GB आता है, लेकिन वो एक APU है, उसमें इंटीग्रेटेड ग्राफिक जो GPU है वो पहले से ही लग के है, जो कि GT 1030 से थोड़ा कमज़ोर है। लेकिन ठीक है, उसकी जो बूस्ट क्लॉक 3.7 पे जाती है, लेकिन इतने 0.2 के लिए आपको 1500 रुपये खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये प्रोसेसर दोस्तों काफ़ी बेहतरीन काम करेगा। इसके साथ दोस्तों साथ ही में आता है व्रत स्टील कूलर, जिसके साथ ऑलरेडी थर्मल पेस्ट लग के आता है कूलर पे। जैसे इंटेल भी देता है, प्रोवाइड करता है, वैसे AMD भी प्रोवाइड करता है। और स्पेशली दोस्तों AMD के जो कूलर्स होते हैं वो काफ़ी बेहतरीन होते हैं दिखने में भी, और काम भी बढ़िया करते हैं। और साथ ही में दोस्तों इसका जो आर्किटेक्चर है इस प्रोसेसर का वो है जेन का कोर आर्किटेक्चर। दोस्तों इसका जो आर्किटेक्चर है वो है दोस्तों जेन कोर आर्किटेक्चर, जो कि दोस्तों AMD की तरफ से अभी तक का काफ़ी बेहतरीन और सक्सेसफुल आर्किटेक्चर है जो जेन कोर है। और वैसे तो अभी जेन 2 भी आ चुका है, तभी दोस्तों Ryzen 3 के जो सेकंड जनरेशन के प्रोसेसर है, चाहे वो APU हो गया या नए 2600 2700X, वो जेन 2 में आता है। और ये जो है दोस्तों ये 1200 1600 1500 ये सब दोस्तों जेन आर्किटेक्चर के। साथ ही में दोस्तों इस प्रोसेसर के साथ आपको मिल जाती है AMD की सेंस MI टेक्नोलॉजी, जो कि काफ़ी बेहतरीन टेक्नोलॉजी है। और साथ ही में दोस्तों जो ये प्रोसेसर VR रेडी है, तो आजकल कुछ सारे प्रोसेसर VR रेडी तो आते ही है। और दोस्तों इस प्रोसेसर के लिए, इस पीसी बिल्ड के लिए हमने जो मदरबोर्ड चूज़ किया है वो है MSI की तरफ से Pro VDH, जो कि B350 मदरबोर्ड है दोस्तों। काफ़ी बेहतरीन मदरबोर्ड है। सिंपल भाषा में अगर बताऊं, कंज्यूमर है, आपको ज़्यादा टेक्नोलॉजी में नॉलेज नहीं है, तो ये मदरबोर्ड A320 से काफ़ी बेहतरीन है। A320 में 32GB, लेकिन B350 में आप दोस्तों लगा सकते हो 64GB तक की रैम, जो कि 3200 मेगाहर्ट्ज़ की है। और इस रैम स्टिक को भी आप ओवरक्लॉक कर सकते हो। साथ में जो अपना जो CPU है, जो प्रोसेसर है Ryzen 3 1200, उसको भी आप काफ़ी हद तक ओवरक्लॉक कर सकते हो। अब मैं मानूंगा अगर आप उसे ओवरक्लॉक करते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा 3.8 या 3.9 गीगाहर्ट्ज़ तक लेके जाए, उससे ऊपर आप पुश करने की उसे कोशिश ना करें, वो जल भी सकता है। अगर सेफ्टी पर्पज़ के लिए 3.8 या 3.9 आपके लिए बहुत रहेगा। और दोस्तों माइक्रो ATX साइज़ का मदरबोर्ड है, जो कि काफ़ी बेहतरीन है। अपनी जो कैबिनेट है जो मैंने चूज़ किया है वो इसमें आसानी से फिट हो जाएगा। रैम तो आप इसको ओवरक्लॉक कर ही सकते हैं। और दोस्तों इस मदरबोर्ड में आपको कोई भी जो बायोस है उसे बिल्कुल भी अपडेट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों जो Ryzen 3 1200 है वो AMD की जो जेन सीरीज़ से दोस्तों जो पहला CPU यही है, लाइनअप जो है इनके Ryzen 3 की या Ryzen 5 या Ryzen 7 की,
तो आपको बायस अपडेट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये मदरबोर्ड दोस्तों आपको करीबन पड़ जाएगा 7,300 रुपये का Amazon.in पे। हालांकि मैंने दोस्तों AMD कंप्यूटर्स पे बहुत कुछ सर्च किया था, AMD कंप्यूटर्स पे इसके बारे में, लेकिन ये थोड़ा महंगा था या फिर अवेलेबल नहीं था। मैं जितने भी दोस्तों इस वीडियो में जितने भी आपको जो PC के पार्ट्स बता रहा हूँ सारे इन स्टॉक बता रहा हूँ, कोई भी आउट ऑफ स्टॉक नहीं है यहाँ पे। इसलिए दोस्तों PC पार्ट्स जो है तो थोड़े महंगे 42,000 का हो गया, नहीं तो मेरे ख्याल से 38 या 39 तक अपना ये PC बिल्ड हो जाता। लेकिन आउट ऑफ स्टॉक अगर अवेलेबल ही नहीं है तो आप कितना भी नोटिफाई भी कर लो, आने में बहुत टाइम लगी जाता है। जितने भी PC पार्ट्स हमने इस वीडियो में लिए हैं वो सारे दोस्तों इन स्टॉक है, इसलिए हमारा PC बिल्ड थोड़ा महंगा यहाँ पे हो चुका है। दोस्तों इस PC बिल्ड के लिए जो हमने रैम स्टिक यूज़ की है वो है ADATA की तरफ से 8 GB के सिंगल स्टिक, यानी कि DDR4 2400 मेगाहर्ट्ज़ वाली सिंगल स्टिक है दोस्तों। XPG सीरीज़ के 21SRZ ऐसा कुछ इसका नाम है। और पहली बात तो मैंने इसे इसलिए चूज़ किया क्योंकि ये रेड कलर की हीट सिंक के साथ आता है, जो कि काफ़ी बढ़िया और ज़बरदस्त दिखता है। 6500 की दोस्तों ये रैम है, ज़्यादा कुछ इसके बारे में बताने लायक है नहीं। अगर दोस्तों आप रैम स्टिक पे थोड़ा पैसा बचाना चाहते हैं तो दोस्तों मैंने कुछ लिंक्स और दिए हैं जो कि ADATA या मेरे ख्याल से क्रूशियल की है, वो 6200 में भी आपको मिल जाएगी। यानी 300 रुपये सस्ती है, लेकिन मैं मानता हूँ कि आपका PC बिल्ड इतना शानदार दिख रहा है तो आप उसके लिए थोड़ी सी कलरफुल जो है रैम स्टिक ले सकते हो, जिसमें आप प्रॉपर हीट सिंक भी लगी है। तो इसलिए मैंने वो ADATA की XPG सीरीज़ वाली यूज़ की है। हालांकि आप थोड़े पैसे बचा सकते हो, 6200 की दोस्तों आप ADATA के भी ले सकते हो। दोस्तों गेमिंग PC के लिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है वो है उसका ग्राफिक कार्ड, यानी उसका एक GPU। तो दोस्तों इस ग्राफिक कार्ड, इस वीडियो में दोस्तों जो इस PC बिल्ड के लिए हमने जो ग्राफिक कार्ड यूज़ किया है वो है दोस्तों Zotac की तरफ से GTX 1050 Ti, जो कि दोस्तों एक 14,500 रुपये का कार्ड है। इसकी जो स्पेसिफिकेशंस की बात की जाए तो इसमें दोस्तों आपको 4 GB की GDDR5 मेमोरी मिल जाती है, जो कि दोस्तों काफ़ी बेहतरीन है। अगर आप 1080p या 900p भी गेमिंग करते हो तो ये दोस्तों काफ़ी फ्यूचर प्रूफ आपके लिए रहने वाला है। यानी करीबन फ्यूचर प्रूफ से मेरा मतलब है करीबन 3-4 साल तो आराम से चलना ही चलना है। और साथ ही में दोस्तों इस ग्राफिक कार्ड की कुछ खास बात ये है कि दोस्तों इसमें आती है 5 साल की वारंटी। मैंने जो बाकी के MSI वगैरह के जो ग्राफिक कार्ड थे उसमें दोस्तों आपको 2 से 3 साल की वारंटी मिल रही थी, लेकिन यही एक ऐसा कार्ड दिखा मुझे जिसमें 5 साल की वारंटी है। ये दोस्तों NVIDIA GeForce सीरीज़ के चिपसेट के साथ आता है, और साथ ही में दोस्तों इसमें 3.0 PCI Express स्लॉट के साथ भी ये आता है। अपने मदरबोर्ड को दोस्तों फुल्ली सपोर्ट करेगा। और दोस्तों इस ग्राफिक कार्ड के स्पेसिफिकेशन की बात की जाए तो दोस्तों इसमें आपको मिलती है 4 GB की GDDR5 मेमोरी, जो कि दोस्तों एक काफ़ी बेहतरीन चीज़ है। आपको ग्राफिक कार्ड में दोस्तों आपको 4 GB की रैम मिल जाती है। इनबिल्ट ग्राफिक कार्ड की भी एक रैम होती है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। इसमें दोस्तों आपको 4 GB की मिल जाती है GDDR5 वाली। और बात करूँ दोस्तों इसके GPU कोर्स की, यानी कि इसकी CUDA कोर्स की, तो इसमें टोटल मिल जाते हैं 768 CUDA कोर्स। साथ ही में दोस्तों इसकी बेस क्लॉक की बात करी जाए तो यहाँ पे आपको बेस क्लॉक मिलती है दोस्तों 1303 मेगाहर्ट्ज़ की। और साथ ही में जो बूस्ट क्लॉक है वो तो दोस्तों है इसकी 1417 यानी 1417 मेगाहर्ट्ज़ वाली, जो कि काफ़ी बेहतरीन चीज़ है यहाँ पे और इम्पॉर्टेंट भी। और दोस्तों जो मेमोरी इंटरफेस है इसका वो है 128 बिट का डायरेक्ट X12 का दोस्तों फुल्ली ये सपोर्ट करता है। और OpenGL की बात करो तो 4.5 यहाँ पे सपोर्टेड दिया गया है। और दोस्तों इसके पोर्ट्स की बात की जाए तो आपको इसमें मिलता है 1 डिस्प्ले पोर्ट, एक HDMI पोर्ट और एक ड्यूल लिंक DVI। और इसके साथ दोस्तों ये जो ग्राफिक कार्ड है इसके साथ आप ट्रिपल मॉनिटर सेटअप भी कर सकते हो। हालांकि मुझे लगता नहीं कि इस PC के साथ कोई करेगा। अगर कोई ड्यूल या ट्रिपल भी करना चाहे तो ये ग्राफिक कार्ड फुल्ली उसे सपोर्ट करता है। अब दोस्तों बात करेंगे स्टोरेज की, तो दोस्तों इस वीडियो में यानी इस बिल्ड में हमने कोई भी SSD यूज़ नहीं की है, सॉलिड स्टेट ड्राइव, जो कि दोस्तों काफ़ी महंगी हो जाती है लेकिन थोड़ी स्पीड होती है उसकी, फास्ट थोड़ी होती है। आप चाहे तो दोस्तों इसे यूज़ कर सकते हैं 128 GB की वगैरह अगर आप चाहे एक्स्ट्रा पैसे लगा के, लेकिन वो बिल्ड काफ़ी महंगा हो सकता है। इसलिए दोस्तों हमने जो हार्ड डिस्क यहाँ पे चूज़ की है वो है WD की तरफ से, यानी वेस्टर्न डिजिटल की तरफ से 2,800 रुपये की ये हार्ड डिस्क है KVR Blue 1 TB। 2,840 रुपये की दोस्तों यहाँ हार्ड डिस्क को मिल जाएगी MD कंप्यूटर्स पे। ऑफलाइन क्या पता थोड़ी सस्ती मिल जाए, या फिर ऑफलाइन कभी कभी हार्ड डिस्क थोड़ी महंगी हो रहती है ऑफलाइन। मैंने कई बार चेक किया 3,100 3,200 में आपको मिल जाती है। तो मैं मानता हूँ दोस्तों कि हार्ड डिस्क जो है आप MD कंप्यूटर से ही ले। हालांकि अमेजोन पे भी ये हार्ड डिस्क महंगी है, करीबन 3,300 कुछ की मिल रही है। और साथ ही में दोस्तों ये हार्ड डिस्क जो है 2 साल की वारंटी के साथ आती है। अब दोस्तों बात करते हैं इसके SMPS की, यानी कि इसके पावर सप्लाई की। तो दोस्तों यहाँ पे पावर सप्लाई में
हम यूज़ कर रहे हैं दोस्तों कॉर्सएयर की तरफ से VS450। सभी लोग जिन्होंने भी पीसी बिल्ड वीडियोस देखे इस पावर सप्लाई को तो सभी पहचानते होंगे दोस्तों, बहुत फेमस है ये पावर सप्लाई, वो भी एक बजट बिल्ड के लिए। दोस्तों 2300 रुपये की मिल जाती है एमडी कंप्यूटर्स पे, और साथ में इसके साथ 0.99 एक्टिव पावर फैक्टर करेक्शन टेक्नोलॉजी जो मिल जाती है। और दोस्तों इस पावर सप्लाई के साथ आपको मिल जाता है 120 mm का लो नॉइस फैन, जो कि काफ़ी बेहतरीन चीज़ है। अगर दोस्तों आपका जो ये SMP है ये फुल लोड भी चलता है, फुल पावर पे भी चलता है, जो कि वो ऑटोमेटिकली स्विच कर लेता है। अगर उसको फुल पावर चाहिए तो वो उतना खींच लेता है पूरा 450 वाट, यानी जो 220 पूरा AC वोल्ट जो है ना वो पूरा खींच लेता है। तब भी दोस्तों आपका जो फ़ैन है वो बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करने वाला है, एकदम लो नॉइस फ़ैन है, तो आपको उसकी भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब दोस्तों फाइनली जो कैबिनेट हम यूज़ करेंगे वो जो है कॉर्सएयर का स्पेक 1। अब दोस्तों हमें सारे अपने मदरबोर्ड ले लिया, प्रोसेसर ले लिया, आप सारे चीज़ों को इकट्ठा लगाने में, एक फिक्स करने में और बढ़िया दिखने में अपना पीसी को तो एक कैबिनेट की ज़रूरत बिल्कुल होती है। तो यहाँ पे दोस्तों हम कैबिनेट में यूज़ करेंगे कॉर्सएयर की तरफ से स्पेक 1, जो कि दोस्तों एक मिड टावर स्टील गेमिंग केस है, जो कि एक बहुत ही बेहतरीन केस है। मैं मानूँ तो हर एक यूट्यूबर, मतलब हर एक तो नहीं कह सकता मैं, लेकिन मोस्टली पॉपुलर यूट्यूबर्स चाहे यूएससी वगैरह उनके पास भी ये केस था। इंडियन गेमर अगर आप उनको पहचानते हो, उन्होंने भी उस केस को यूज़ किया है, उनका रिव्यू उसके चैनल पे आप देख भी सकते हो। और मेरे चैनल पे दोस्तों बहुत ही जल्द एक पीसी बिल्ड आने वाला है, जो कि मैं आपको करके बताऊंगा पूरा, तो उसमें भी मैं इसी केस का यूज़ करने वाला हूँ। दोस्तों इस कैबिनेट में आपको आगे की तरफ से मिलेगा रेड LED इनटेक फैन, जो कि एक बड़ा 120 mm का बड़ा एक LED फैन है, जो कि काफ़ी बढ़िया और कूल दिखता है। और दोस्तों ये जो है 120 mm का फ़ैन, इसमें तो ये ऑलरेडी एक लगा है, और अगर आप और लगाना चाहें, अगर आप अपने पीसी बिल्ड को और बढ़िया लुक देना चाहे तो और इसमें 5 120 mm के फैंस लगा सकते हो। और जो कैबिनेट है दोस्तों ये आपको 2800 से 3000 के बीच में एमडी कंप्यूटर्स पे अवेलेबल है। अगर दोस्तों मैं मानता हूँ हर एक पार्ट्स ऑफ ऑफलाइन ले लो, फिर तो दोस्तों ये पीसी बिल्ड आपका पड़ेगा आपको टोटल 36,000 से लेके तो 40,000 के बीच में। अगर आप ऑनलाइन लेते हो और मेरे सारे लिंक से लेते हो तो दोस्तों पूरा जो टोटल प्राइस आपको पड़ने वाला है वो है 42,480 रुपीज़। ये दोस्तों एक बहुत ही बढ़िया गेमिंग पीसी बिल्ड है। इसके साथ दोस्तों आप 1080p पे, मैंने आपको पहले भी बताया, 1080p पे दोस्तों आप इजीली गेमिंग कर सकते हो। 50 FPS तो आपको मिलना ही है एट हाई टू वेरी हाई सेटिंग्स। अगर आप 900p गेमिंग करते हो फिर तो दोस्तों आप 900p रेजोल्यूशन रखो, सारे सेटिंग्स कर दो दोस्तों अल्ट्रा, फिर आपको 60 के अबव तो मिलने ही मिलने हैं, क्योंकि दोस्तों काफ़ी बेहतरीन बिल्ड है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कीजिए। लाइक करने से दोस्तों हमें मिलता है एक मोटिवेशन। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आज अगर ज़्यादा पसंद आ गया तो आप कमेंट कर सकते हो, कमेंट बॉक्स में कुछ भी क्वेरीज पूछ सकते हो, या फिर अगले वीडियो के लिए आपको किस टॉपिक पे चाहिए या आपको क्या क्लियर नहीं है मुझे बस बता दो। मैं ट्राई करूँगा आपको समझाने की, कि आपको मैं ट्राई करूँगा ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से समझा सकूँ। और साथ ही में दोस्तों इस वीडियो को कर देना आपको आपके दोस्त लोगों के साथ शेयर, जो भी करना चाहता है एक पीसी बिल्ड। और हमारे इस यूट्यूब चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलें। टिल देन गुड बाय।